औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वादा शरीक है, मालिक कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल अंबिया हैं, आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम मुस्लिम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। अब तमाम दोस्तों के दरमियान अपने प्लेटफार्म पर आप दोस्तों से मुलाकात हो रही है। हमारा जो आज का नुस्खा है ये खांसी के हवाले से है, दमे के हवाले से है, नमूनिया के हवाले से है, पसली के दर्द के हवाले से है और नज़ला ज़ुकाम के हवाले से है। एक बेहतरीन किस्म का और मुस्तनद नुस्खा आप दोस्तों को दिया जा रहा है आज अपने प्लेटफॉर्म पर, और बेहतरीन रिजल्ट का हामिल है यह नुस्खा। ये नुस्खा जो है ये बना हुआ है, हर घर में होना चाहिए। बच्चे, बूढ़े, जवान, औरत, मर्द सब इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये नुस्खा जो है ये तकरीबन पूरा साल जो है आपके काम आ सकता है। किसी भी मौसम के अंदर जब नज़ला ज़ुकाम की वबा फैलती है या मौसमी तब्दीली की वजह से एलर्जी हो जाती है, नज़ला, केरा, दमा, नमूनिया, पसली का दर्द, पसली का चलना, बलगम की ज्यादती, तो ये नुस्खा आपके काम आ सकता है। इस नुस्खे को बेहतर है कि नोट कर लें या वीडियो को डाउनलोड कर लें ताकि आपके पास एक बेहतरीन किस्म का नुस्खा जो है वो मौजूद हो और वो वक्त ज़रूरत आप इस नुस्खे को बनाकर इस्तेमाल कर सकें और इसके फ़ायदे इंशाअल्लाह ताला आपको पहली खुराक से मिलना शुरू हो जाएंगे। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। याद रहे यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें मुस्लिम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। अपने नुस्खे की तरफ आते हैं, अपने टॉपिक की तरफ आते हैं। तो इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनमें पहले नंबर पे है उनाब। 30 अदद लेने हैं आपने। उसके बाद इसमें सपस्तान है जिसको हम पंजाबी में लसूड़ियां भी कहते हैं। लसूड़ियां, सपिस्तान इसका तिब्बी नाम है, मेडिकल नाम है सपिस्तान। ये आपने लेने हैं 50 अदद। उसके बाद इसमें लेनी है आपने तुख्मे खत्मी 15 ग्राम। उसके बाद तुख्मे खुबाजी 15 ग्राम, अंजीर 20 अदद, मुलट्ठी 30 ग्राम, जूफा 30 ग्राम, प्रसो श्यां 20 ग्राम, चीनी आपकी होगी 2 किलो, पानी आपका होगा 3 किलो। अब आपने इसको जो बनाना है उसका तरीका आपको बता रहा हूं कि आपने ये जो तमाम अद्वियात हो इनको आपने मोटा मोटा कूट लेना है। उसके बाद आपने इसको पानी के अंदर भिगो देना है। 3 किलो जो पानी आपका होगा उसके अंदर आपने ये तमाम अद्वियात जो है ये मोटा मोटा कूट कर भिगो देनी है और 8 घंटे के लिए इसको पड़ा रहने दें। 8 घंटे के बाद आपने इसको आग पर रखना है, चढ़ाना है आग के ऊपर और उबालना है इसको। जब 2-4 अच्छी तरह उबाल आ जाए, जोश आ जाए और पानी आपका आधा खत्म हो जाए, आधा पानी रह जाए, तो आपने ये उतार लेना है बर्तन को आग से और इसको आपने भून लेना है। भुनने के बाद आपने इसमें चीनी शामिल करनी है 2 किलो और इसको दोबारा आग पर चढ़ा देना है। जब 1-2 उबाल आ जाएं तो आपने 7 लीमू या टाटरी ये शामिल करनी है 2 ग्राम। इससे ये होगा कि आपके शरबत
के ऊपर मैल आना शुरू हो जाएगी, अगर थोड़ा बहुत उसमें कोई गर्द गुबार रह गया है जुशानदे के अंदर, तो वो सारा जो है वो ऊपर आ जाएगा, वो आपने उतार लेना है ऊपर से, आपका शरबत जो है वो साफ हो जाएगा। और इसको आपने शरबत के कवाम पर लाना है। जब आपका शरबत कवाम के ऊपर आ जाए, पक जाए, आपका शरबत तैयार हो जाए, तो आपने उतार लेना है। और जब आपका शरबत हल्का सा गर्म रह जाए तो आपने इसमें 7 लोबान शामिल करना है, 2 ग्राम। फी लीटर पैक जो है 7 लींबू या शरबत या 7 लोबान, ये 1 ग्राम शामिल करना होता है किसी भी शरबत के अंदर। तो आप अगर इसमें कलर शामिल करना चाहें तो वो आपकी मर्जी है, आप रेड कलर शामिल कर सकते हैं। अगर कलर नहीं शामिल करना, असल जो है कलर में रखना है, तो आप इसमें कोई भी कलर ऐड ना करें। अगर आपने कमर्शियल बुनियाद पर बनाना है तो फिर आप कलर शामिल कर सकते हैं इसके अंदर, और रेड कलर ही ज्यादा जो है इस शरबत के अंदर डाला जाता है। ये जो शरबत है ये आपने 2 चम्मच, बड़ों की मिकदार खुराक है और बच्चों की जो मिकदार खुराक है वो 1-1 चम्मच है। छोटे बच्चों की मिकदार खुराक जो है वो आधी चम्मच से चम्मच का तीसरा हिस्सा है। दिन में 3 बार आप इस दवा को इस्तेमाल करेंगे। सादा पानी के साथ भी ले सकते हैं, वैसे भी ले सकते हैं, और नीम गर्म पानी में भी शामिल करके ले सकते हैं, या अरके गाजुबान के साथ भी आप इस शरबत को ले सकते हैं। यह जो शरबत है ये खांसी, नजला, जुकाम, पसली का दर्द, नमूनिया, दमा मुफीद भी है और मुजरब भी है और बेहतरीन रिजल्ट का हामिल भी है। किसी भी मौसम में इस्तेमाल हो सकता है, चाहे सर्दी का मौसम हो, गर्मी का मौसम हो, पूरा साल इस दवा को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश्क खांसी की सूरत में आप इसको नीम गर्म पानी के साथ ले सकते हैं, और बलगमी खांसी में भी आप इसको सादा भी ले सकते हैं और गर्म पानी की मदद से भी ले सकते हैं। बेहतरीन आपको इस दवा का रिजल्ट मिलेगा और फौरी असर रिजल्ट मिलेगा। ये बेहतरीन किस्म का नुस्खा है जो आज अपने प्लेटफॉर्म पर आप दोस्तों के हवाले किया है। मेरी गुजारिश है कि हर तबीब से जो भी इस शरबत को बनाए वो अपने फीडबैक से लाजमी आगाह करें। और दूसरी गुजारिश ये है कि जो भी दोस्त हुक्मा कराम है वो इस शरबत को अपने मतब के ऊपर बनाकर इस्तेमाल करवाएं। आपको इंशाल्लाह ताला बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। और जो मेरे आम दोस्त हैं, जो मेरे आम वीवर हैं, वो भी इस शरबत को बनाकर घर में रखें। बेहतरीन किस्म का शरबत है, आप बाजारी शरबतों को भूल जाएंगे, इसका इतना जबरदस्त रिजल्ट है। खांसी, जुकाम, नजला, बुखार के लिए बेहतरीन किस्म का ये मुजरब है जो आज अपने दोस्तों के हवाले किया है। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट कराएं। हाजिर होंगे इंशाल्लाह ताला इसी तरह के मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।